where the mind is without fear and the head is held high. When knowledge is free, where the world has not been broken up into fragments by narrow domestic walls, where words come out from the depth of truth, where tireless striving stretches its arms towards perfection, where the clear stream of reason has not lost its way into the dreary desert sand of dead habit. नमस्कार। इस समय हम सभी फ्लाइंग बर्ड्स रविंद्र भवन में खड़े हैं, जहां ललित कला अकेडमी ने बांग्लादेश के चित्रकारों की एक प्रदर्शनी आयोजित की, जिसे देखने हम सभी यहां उपस्थित हुए हैं। यह प्रदर्शनी गुरु रविन्द्रनाथ टैगोर की 150वीं वर्षगांठ को समर्पित है। तो आइए सभी फ्लाइंग बर्ड्स की इस प्रदर्शनी के बारे में राय जानते हैं। मेरा नाम शायना है। हम यहाँ ललित कला अकेडमी में खड़े हुए हैं। यहाँ पर हमने बांग्लादेश की पेंटर्स की पेंटिंग देखी है। इसमें मुझे नसीम बेगम की पेंटिंग्स बहुत अच्छी लगी है, जिसमें उन्होंने फॉलिंग लीव्स को दिखाया है और टैगोर के अलग अलग रूप दिखाए हैं। टूटी हुई पत्तियों को दिखाया है उसके साथ टैगोर की। मैं ये सब जाकर अपनी बहन को बताऊंगी। वो पेंटिंग्स बनाती है, उसे बहुत शौक है पेंटिंग्स बनाने का। मैं उसे बताऊंगी कि वो टैगोर को ध्यान में रखकर अपनी पेंटिंग्स बनाए और अपने फ्रेंड्स को भी दिखाएगी। साथ में ये भी कहना चाहूँगी कि अकेडमी वालों को इस तरह की एग्जीबिशंस का और लंबा करना चाहिए, ताकि और दूसरे लोग भी यहाँ पर आकर देखें और सीखें। हाय फ्रेंड्स, मैं इकरा और मैं अभी ललित कला अकेडमी से आ रही हूँ और वहाँ पर मैंने बांग्लादेशी चित्रकारों की एग्जीबिशन देखी है, जहाँ पर मैंने हामिदुज़्ज़मान जमन खान की 7 ब्रॉन्ज स्कल्पचर देखे, जो मुझे बहुत ही अच्छे लगे और उन्होंने मुझे रविन्द्रनाथ टैगोर की याद दिला दी। हेलो, मेरा नाम फरीन है। मैंने भी एक पेंटिंग देखी थी जो गुलाम फारूकी ने बनाई थी। उस पेंटिंग में टैगोर जी ऐसे लग रहे हैं जैसे कि हमारे पास ही आकर खड़े हैं। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम इरफान है। कल हमने टैगोर जी के मनपसंद खाने बनाए, जो हमने कबाब और हीरे कराया था, काफ़ी कुछ हमने बनाया। तो आज हम यहाँ ललित अकेडमी में हैं, जो टैगोर जी की हमने पेंटिंग देखी, उसमें काफ़ी अच्छा लगा। तो आने वाले टाइम में हम भी अपनी पेंटिंग यहाँ दिखा सकते हैं। मेरा नाम शाहरुख खान है और इस पूरे महीने हमने टैगोर जी का जन्मदिन मनाया है। टैगोर जी की याद में हमने खुद खाना बनाया, टैगोर जी का मनपसंद, और हमने टैगोर जी पर फिल्म भी बनाई है। हम आज ललित कला अकेडमी में आकर हमने टैगोर जी की पेंटिंग भी देखी है, जो डिफरेंट है, और हमें फख्र है टैगोर जी हमारे देश में पैदा हुए। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अकबर है। हम ललित कला अकेडमी में आए हुए हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम रविन्द्रनाथ टैगोर की 150 एनिवर्सरी मना रहे हैं, और मुझे उनकी पेंटिंग्स बहुत अच्छी लगी। जैसे कि अबू फजल की उन्होंने पेंटिंग्स बनाई है और उन्होंने बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बनाई है। हेलो, मैं गुलबशा हूँ। मैं भी अपने फ्रेंड्स के साथ यहाँ पर बांग्लादेश के चित्रकारों की पेंटिंग देखने आई हूँ। इन सब पेंटिंग्स में मुझे सबसे अच्छी शमसुद्दौला की पेंटिंग लगी। इस पेंटिंग का नाम कबीर है, जिसमें रविन्द्रनाथ टैगोर जी सफ़ेद कपड़े पहने हुए बहुत ही रूहानी लगते हैं। नमस्कार, मेरा नाम तानिया नाज है। मुझे यहाँ से बहुत अच्छा लगा। मैंने यहाँ पर टैगोर की कुछ पेंटिंग देखी, जो मैं अपने घर जाकर उनकी कुछ छोटी छोटी पेंटिंग्स बनाऊँगी। दोस्तों, ये थे हमारे फ्लाइंग बर्ड्स, जिन्होंने अपने अनुभवों को आपके साथ बांटा। अगर मैं अपनी बात करूँ, मुझे जो सबसे अच्छी पेंटिंग लगी वो थी शेख अफजल की द इमेज ऑफ टैगोर, जिसे देखकर मानो ऐसा प्रतीत होता था कि स्वयं टैगोर हमसे उस तस्वीर के द्वारा कुछ कहना चाह रहे हैं, जो मेरे लिए एक अनूठा अनुभव है। इस प्रदर्शनी को देखने के बाद हम सभी ने ऐसा निश्चय किया कि अगली बार इस ललित कला अकेडमी में हम भी अपना एक शो करेंगे, जो हमारी तरफ से रविन्द्रनाथ टैगोर को एक श्रद्धांजलि। असीम आशा फाउंडेशन पिछले 1 महीने से टैगोर उत्सव मनाता आ रहा है।
इस टैगोर उत्सव के दौरान फ्लाइंग बर्ड्स इंडिया ग्रुप ने तरह तरह की एक्टिविटीज़ करी। इन एक्टिविटीज़ में फ्लाइंग बर्ड्स इंडिया ग्रुप ने टैगोर की पोएम्स पर छोटी छोटी फिल्में बनाई और इन फिल्मों को फेसबुक पर अपलोड किया। फेसबुक पर अपलोड करने के बाद दुनिया भर से बहुत अच्छे रिव्यूज़ इन फिल्मों के बारे में आए। दूसरी एक्टिविटी ये हुई कि फ्लाइंग बर्ड्स इंडिया ग्रुप ने रविंद्रनाथ टैगोर के मनपसंदीदा खानों को बनाया और अपनी कॉलोनी के लोगों को इनवाइट कर उनके साथ वो खाने शेयर किए। आज फ्लाइंग बर्ड्स इंडिया ग्रुप ललित कला एकेडमी में आया हुआ है। ललित कला एकेडमी ने बांग्लादेश के कुछ चित्रकारों की पेंटिंग्स की एग्जीबिशन यहाँ लगाई। इन चित्रकारों ने टैगोर के डिफरेंट रूपों को अपनी पेंटिंग्स में दिखाया। बच्चों को ये पेंटिंग्स देखकर बहुत अच्छा लगा। उन्हें एक बार फिर से टैगोर के बारे में जानने को मिला। इस तरह के एग्जीबिशंस हमारे बच्चों में संस्कृति के प्रति आकर्षण पैदा करती हैं। हमें उम्मीद है कि ऐसी और एग्जीबिशंस में ये बच्चे जाएंगे और अपनी मिट्टी की खुशबू से जुड़ते रहेंगे। Where the mind is led forward by thee into ever widening thought and action, into that heaven of freedom, my father, let my country awake.